नमस्कार दोस्तों, मैं यश कुमार आप सभी का हमारे YouTube चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, मेरे इस वाले वीडियो पे एक गिव अवे चल रहा है और इस गिव अवे में आप में से किसी 5 लकी विनर को मिलेगा 200 रुपये का पेटीएम कैश। तो भैया इस गिव अवे का ना तो कोई टाइम रखा गया है और ना ही कोई डेट है। बस मेरे वीडियो का लाइक टारगेट है 1000 और सब्सक्राइब टारगेट है 500। जैसे ही ये दोनों टारगेट पूरे होते हैं, हम इस गिव अवे के लकी विनर का अनाउंसमेंट यूट्यूब कमेंट पिकर द्वारा करेंगे, वो भी लाइव। तो दोस्तों, आप लोग को इस गिव अवे में कैसे पार्टिसिपेट करना है, इसके क्या रूल हैं, ये मैं आप लोगों को वीडियो के लास्ट में बता दूंगा। तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कॉपीराइट फ्री म्यूजिक आप लोग कहां से डाउनलोड करें, क्योंकि भैया 2019 में यूट्यूब का एल्गोरिदम काफ़ी चेंज हो चुका है। अगर आप अपने वीडियो के अंदर ज़रा से भी गलती करते हैं तो आपके वीडियो पे कॉपीराइट स्ट्राइक आ सकता है। तो मेरी तरफ से आप लोगों को एक राय है कि आप लोग जब भी अपने वीडियो के अंदर कोई इमेज या लोगो या फिर म्यूजिक यूज करते हैं तो उसको काफ़ी अच्छे से जांच कर ले कि वो कॉपीराइट फ्री है या नहीं है। उसके बाद फिर आप उसे अपनी वीडियो के अंदर यूज करें। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से बताना चाहूँगा कि यार, अगर आप लोग अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो प्लीज़ आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लो और साथ में नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दो, ताकि मेरे आने वाले लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसे ही वीडियो लेके आता रहता हूँ। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। हाँ तो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का हमारे YouTube चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, सबसे पहले आप लोगों को अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। उसके बाद में आप लोगों को इसे डेस्कटॉप मोड पे कर देना है। तो दोस्तों, डेस्कटॉप मोड पे करने के लिए राइट साइड में ऊपर 3 डॉट दिखाई पड़ रहा है, उस 3 डॉट पे आप लोग को क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे की तरफ जाना है और यहाँ पे आप लोगों को डेस्कटॉप सीट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। सिंपली आप लोगों को उस पर टिक मार्क कर देना है। तो दोस्तों, अब ये हमारा डेस्कटॉप वर्जन हो चुका है। अब इस पर सारे फीचर्स कंप्यूटर और लैपटॉप की तरह आने लगेंगे। तो दोस्तों, अब यहाँ पे आप लोग को सर्च करना है यूट्यूब लाइब्रेरी। इस तरह से सर्च कर लेना है। तो दोस्तों, यहाँ पे मैं आप लोगों को एक बात बताना चाहूँगा कि जब आप लोग ये प्रक्रिया क्रोम ब्राउज़र पे कर रहे होंगे तो आपका यूट्यूब चैनल जो है लॉगिन होनी चाहिए। तो दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं कि सबसे ऊपर ही आप लोग का ऑडियो लाइब्रेरी यूट्यूब का ऑप्शन आ चुका है। आप लोग को इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल के आ जाएगा। तो दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ 2 ऑप्शन दिखाई दे रहा है। सबसे फर्स्ट में जो है ऑडियो लाइब्रेरी फ्री म्यूजिक का, तो दोस्तों इस पर हम कभी और बात करेंगे। और सेकंड पे आपको दिखा रहा है साउंड इफ़ेक्ट, तो आप लोगों को साउंड इफ़ेक्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप साउंड इफ़ेक्ट पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने बहुत सारे साउंड इफ़ेक्ट आ चुके हैं, देख सकते हैं। आप लोग कोई भी साउंड इफ़ेक्ट यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं और डाउनलोड करके आप अपने वीडियो के अंदर इसे यूज कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद में आप लोग को यहाँ एक कैटेगरी का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। इस कैटेगरी पे आप लोग को क्लिक करके आप कोई भी पर्टिकुलर कैटेगरी सेलेक्ट कर सकते हैं। इसमें बहुत सारे कैटेगरी हैं, जैसे कार्टून का है, डोज का है, इमरजेंसी का है, हॉरर का है और ऑफिस का है। ऐसे बहुत सारे कैटेगरी हैं। आप कोई भी कैटेगरी आप लोग इसे यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं, या फिर चाहे तो आप ऑल कैटेगरी भी सेलेक्ट कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद में आप लोग को डाउनलोड करने के लिए क्या करना है, डाउनलोड करने के लिए आप लोग यहाँ पे एरो का निशान जो दिखाई पड़ रहा है, सिंपली आप लोग को एरो के निशान पे क्लिक कर देना है। जैसे आप ये क्लिक करेंगे तो ये म्यूजिक जो है डाउनलोड होने लगेगा। तो दोस्तों, इस तरह से अगर आप यूट्यूब लाइब्रेरी से आप कोई भी म्यूज़िक अपने वीडियो के अंदर यूज़ करते हैं तो आप के वीडियो पे कोई भी कॉपीराइट क्लेम नहीं आएगा। तो दोस्तों, इस तरह से अगर आप लोग YouTube लाइब्रेरी से कोई भी म्यूजिक डाउनलोड करके आप अपने वीडियो के अंदर यूज करते हैं तो आपकी वीडियो पे कभी भी कॉपीराइट स्ट्राइक नहीं आ सकता है। तो मैंने आगे आप लोगों को बताया था कि मैं वीडियो के लास्ट में बताऊंगा कि इस गिवे में आप लोगों को पार्टिसिपेट कैसे करना है। तो दोस्तों, इस गिवे में पार्टिसिपेट करने के लिए आप लोगों को 4 स्टेप फॉलो करना है।
सबसे फर्स्ट स्टेप में है वीडियो को लाइक करना है, और सेकंड स्टेप में है अगर आप लोग हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना है, और थर्ड स्टेप में है आप लोगों को स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे की तरफ जाना है और वहाँ पे अच्छे से कमेंट के साथ आप लोग अपना पेटीएम नंबर ज़रूर लिख दीजिएगा, क्योंकि पेटीएम नंबर लिखना मत भूलिएगा, नहीं तो हम आप लोगों को पैसे नहीं सेंड कर पाएंगे। और फोर्थ स्टेप में है आप लोगों को वीडियो को शेयर करना है अपने दोस्तों में। बस यही 4 स्टेप आप लोगों को फॉलो करना है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया होगा यार तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा, और अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दें। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।